السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مولانا أبو الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد. والصلاة والسلام على وصيه ووزيره وسهره وصاحب لوائه وخليفته مولانا علي بن أبي طالب. والصلاة والسلام على أئمة المعصومين خصوصا سيدنا ومولانا بقية الله المنتظر المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف روح وارواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في الذكر العظيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. برادران محترم، ناظرین محترم، ماہ مبارک رمضان کا دوسرا دن ہے اور آپ کے سامنے کل ماہ مبارک رمضان کی فضیلت کو بیان کیا تھا. آپ کے سامنے شروعات کرتے ہیں ایک مسئلے کو بیان کر کے کہ ہم کو ذہن میں، یقیناً یہ مسئلے ذہن میں ہیں، لیکن بار بار دہراتے رہنا چاہیے تاکہ ذہن میں رہے. وہ چیزیں حضرت آغائے سیستانی دامت اللہ علی کے فتوے کے مطابق روزہ کن چیزوں سے باطل ہوتا ہے. توضیح المسائل میں 8 چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے. پہلی چیز کھانا اور پینا ہے. کھانے اور پینے سے انسان کا روزہ باطل ہو جاتا ہے، لہذا کھانے اور پینے سے انسان کو بچنا ہے. دوسری چیز جمع کرنا ہے، ہم بستری کرنا ہے، ہم بستری اور معاشرت سے اپنے آپ کو بچانا ہے. تیسری چیز استمنا ہے، جان بوجھ کر منی کا نکالنا ہے کسی بھی ذریعے سے، اس سے بھی روزہ باطل ہو جاتا ہے. چوتھی چیز جھوٹ بولنا، خدا کی طرف جھوٹی نسبت دینا، رسول کی طرف اور ان کے جانشین، جو بھی پیغمبر کے جانشین ہیں، ان کی طرف کوئی جھوٹی نسبت دینا، اس سے بھی روزہ باطل ہو جاتا ہے. اور اسی طریقے سے پانچویں چیز گرد و غبار، جو غلیظ گرد و غبار ہوتا ہے، اس کو حلق تک پہنچانے سے بھی روزہ باطل ہو جاتا ہے. چھٹی چیز حالت جنابت میں، حیض میں، نفاس میں اذان صبح تک باقی رہنے سے بھی روزہ باطل ہو جاتا ہے کہ انسان غسل نہ کرے اور روزہ رکھے تو روزہ باطل ہے. آٹھویں چیز جان بوجھ کر قے کرنے سے، لہذا انسان غور کرے، اگر اچانک بغیر کسی وجہ کے انسان کے قے ہو جائے تو اس سے روزہ باطل نہیں ہوتا، انسان کو روزے کو آگے بڑھانا ہے، کنٹینیو کرنا ہے. اور امالہ کرنا، کسی بھی بہتی ہوئی روان چیز سے پانی کے ذریعے امالہ کرنا، یعنی اپنے مقام حاجت سے، جس جگہ سے خوش سے پانی بہتی ہوئی چیز، کسی چیز کو اندر لے جانا، اس سے بھی روزہ باطل ہو جاتا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس سے انسان کا روزہ باطل ہو جاتا ہے. انسان کو اس کے بارے میں غور و فکر کرنا چاہیے اور احتیاط کرنا چاہیے، کیونکہ جان بوجھ کے ان اعمال کو انجام دینے سے انسان کا روزہ باطل ہو جاتا ہے. اور
इन चीज़ों से हमें अपने रोज़े को सही रहने रखने के लिए बाकी रखना बचाना ज़रूरी है। माह मुबारक रमज़ान की बहुत फजीलत है, इसमें हमें रोज़ा रखना वाजिब है। और यकीनन इंसान अगर खुदा की दी हुई नेमतों को अपने सामने ले आए तो शुक्राने के तौर पर जो हमें अंजाम देना है उसमें से एक चीज़ ये भी है कि हम परवरदिगार का शुक्र अदा करने के लिए उसकी इबादतों को अंजाम दें। और एक अहम इबादत रोज़ा करार दिया गया है, लिहाजा अगर जानबूझकर इंसान माह मुबारक रमज़ान में रोज़ा नहीं रखता है तो फर्जंद रसूल हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मन अफ्तरा यौमन मिन शहर रमजान फरजा रूहुल ईमान मिन्हु, बगैर किसी उज़्र शरई के, कोई शरई दलील के, बगैर किसी वजह के, अगर कोई वजह है, बीमार है, सफर में है, कोई वजह है तो इंसान रोज़ा नहीं रख सकता, लेकिन अगर बगैर किसी उज़्र शरई के, बगैर किसी वजह के इंसान ने जानबूझ के रोज़े को नहीं रखा, इफ्तार किया यानी रोज़ा नहीं है इंसान किसी भी वजह से, अगर इंसान ने रोज़े को छोड़ दिया तो खरजा रूहुल ईमान मिन्हु, छठे इमाम फरमा रहे हैं कि ईमान की रूह उससे निकल जाती है, इंसान मोमिन नहीं रह जाता तब। अब उसको हम जो भी समझें, बहरहाल ईमान की निगाह में यानी इमाम की निगाह यानी खुदा की निगाह में इंसान साहिब ईमान नहीं है जिसने बगैर किसी वजह के रोजे को छोड़ दिया, बगैर किसी दलील के, बगैर किसी वजह के। अगर उज़्र शरई है तो कोई अरज नहीं, लेकिन अगर बगैर उज़्र शरई के रोजे को छोड़ दिया तो जानबूझ के रोजा छोड़ने वाले के लिए जो यहाँ पर सबसे कम सजा रखी गई है कि वो ईमान की रूह से खारिज हो जाता है। लिहाजा इंसान को रोज़ा रखना चाहिए ताकि मोमिन रहे। मैंने अर्ज किया कि अल्लाह की दी हुई नेमतों के शुक्राने के तौर पर हमें रोज़ा रखना चाहिए, यही ख्याल कर लेना चाहिए कि वाजिब किया हो या ना किया खुदा ने, अगर खुदा कोई अमल पसंद है तो इंसान रोज़ा रखे। आजकल मसलन इंसान ये सोचता है हमारे लिए क्या है, इंसान की मुसीबतें इंसान के गुनाहों की वजह से आती हैं। जब इंसान छोटे छोटे गुनाह करता है तो इंसान दुनिया की मुश्किलात में फंस जाता है। आजकल बलाएं, मुसीबतें, वबाएं इंसान को क्यों घेर लेती हैं, इसलिए कि गुनाहें करता है इंसान। तो इन गुनाहों को हम कैसे मिटाएं, कैसे पाक करें? सरकार खत्मी मर्तबत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इन्नमा सुम्मिया रमज़ान लिअन्नहु यरमज़ुल ज़ुनूब। माह रमज़ान को रमज़ान का नाम क्यों दिया गया है? अगर लुगत में जाके डिक्शनरी में आप देखेंगे तो इसकी मीनिंग जो आपको मिलेगी वो क्या है, झुलसा देने वाला, जला देने वाला, खत्म कर देने वाला। रमज़ान यरमज़ुल ज़ुनूब, माह रमजान झुलसा देता है इंसान को? नहीं, नबी करीम इरशाद फरमा रहे हैं कि लअन्नहु यरमज़ु ज़ुनूब, इंसान के गुनाहों को जला के खत्म कर देता है। इंसान के गुनाहों को ये माह मुबारक रमजान जला देता है, खत्म कर देता है, लिहाजा इसका नाम माह रमजान रखा गया है। अलबत्ता इस बात पे ख्याल रखें कि हम खाली रमज़ान नहीं कह सकते, हमें माह रमज़ान कहना है, माह मुबारक के रमज़ान कहना है, सियाम कहना है, रोज़ों का महीना कहना है, अल्लाह का महीना कहना है, कुछ भी कहें हम सिर्फ रमज़ान ना कहें। इमाम ने मना किया है, मासूमीन ने मना किया है कि फ़कत रमज़ान कह के न पुकारो, इसलिए कि अल्लाह का नाम है। बुजुर्गान मोहतरम, अजीज नाजरीन, तवज्जो फरमाए, अल्लाह ताला माह मुबारक रमजान में इंसान के गुनाहों को पाक कर देता है, मिटा देता है, झुलसा देता है, खत्म कर देता है। जब इंसान के गुनाहें खत्म हो जाती है तो गुनाहों के असरात भी खत्म हो जाते हैं, और उन असरात में से यही है कि दुनिया की आने वाली मुश्किलात भी इंसान से खत्म हो जाती है। छोटी छोटी मुश्किलात में इंसान अपने गुनाहों की वजह से जाता है,
और माह मुबारक रमजान में जब इंसान रोजे रखता है तो ये गुनाह इंसान से खत्म कर दिए जाते हैं, तवज्जो फरमा रहे हैं। लिहाजा आज हमें क्या फायदा पहुंच रहा है, यही फायदा पहुंच रहा है कि हम अपने आप को महफूज कर ले रहे हैं। रोजा एक ऐसी इबादत है कि जिसके लिए खुदावंद आलम खुद इनाम देता है, जजा खुद खुदावंद आलम देता है। तवज्जो है, रिवायत के मुताबिक फर्जंद रसूल हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह तबारक व तआला यकूल अस्सौम ली व अना अज्ज़ी अलैह, रोजा मेरे लिए और मैं जजा दूंगा। अब अगर किसी के जवान के जहन में ये ख्याल आए कि रोजा मेरे लिए है और मैं जजा दूंगा, तो क्या बाकिया इबादतें खुदावंद आलम की जो कुछ है वो खुदा के लिए नहीं है? नमाज खुदा के लिए नहीं है, जिहाद खुदा के लिए नहीं है, जक़ात खुदा के लिए नहीं है, क्या ये खुदा के लिए नहीं है कि खुदा जिस पर इबादत इनाम दे? यकीनन सब खुदा के लिए है। फिर इसको इस तरीके से क्यों कहा गया है? बाद रिवायतों में ये बात बयान की गई है कि क्योंकि जब इंसान भूखा और प्यासा रहता है तो इस भूख और प्यास की वजह से, इस आतश और जुड़ की वजह से, इस भूखे रहने की वजह से इंसान खुदा की हालत से, खुदा से नजदीक हो जाता है, क्योंकि खुदा खाता नहीं है पीता नहीं है, खुदा से इतना करीब हो जाता है कि जब इनाम देने की मंजिल आती है तो खुदावंद आलम बगैर तमाम आमाल के लिए जजा और इनाम खुदावंद आलम फरिश्तों के जरिए अता करता है, रोजे की जजा खुद खुदावंद आलम अता करता है। इंसान गौर करे, ये मकाम गौर व फिक्र है कि हमें इस दुनिया में क्या हासिल हो रहा है, हमारी इस वक्त की जिंदगी में, इस वक्त की जिंदगी में हमारे लिए क्या हासिल हो रहा है? हमारे लिए यही हासिल हो रहा है कि हम खुदावंद आलम से करीब हो रहे हैं, और जब खुदावंद आलम से करीब हो रहे हैं तो फरिश्ते हमसे करीब हो रहे हैं, शैतान हमसे दूर हो रहा है। शैतान तो यूं भी माह मुबारक रमजान में जंजीरों में जकड़ दिया जाता है, तो फिर इंसान गुनाहों की तरफ कैसे जाता है? बाहर वाले शैतान जितने हैं वो जंजीरों में जकड़ दिए जाते हैं, लेकिन इंसान के अंदर का शैतान जो है वो नहीं, इसको तो हमें खुद अपने हाथ से अपने अमल के जरिए जकड़ना है। तो हम इस इबादत को अंजाम दें जिसके जरिए से हम खुदा से करीब हो सकें। जब हम खुदा से करीब हो जाएंगे तो शैतान खुद ब खुद हमसे दूर हो जाएगा। लिहाजा नबी करीम का ये नवासा फर्जंद रसूल हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अस्सौमुली, रोजा मेरे लिए, व नाजियले, और मैं इस पर जजा देता हूँ, मैं इसका सवाब देता हूँ, जजा मेरे हक़ मैं देता हूँ। जो इंसान रोजा रखता है वो रिवायतों के मुताबिक इतना खुदा की बारगाह में करीब हो जाता है। हम रोज़ों के लिए परेशान होते हैं, गर्मियों का रोज़ा है, सख्तियों का रोज़ा है, परेशानियों का रोज़ा है, प्यास लग जाती है, क्या करें? नहीं, रोज़ेदारों हमें इस रोज़े की कदर करनी चाहिए। हम मौला अली के मानने वाले, मौला अली क्या फरमाते हैं, मुझे सबसे ज़्यादा गर्मियों का रोज़ा पसंद है। तो जो चीज़ हमारे इमाम को पसंद है, जिसकी हम पैरवी करते हैं, हमें भी वही पसंद होना चाहिए, हमें परेशान नहीं होना चाहिए, हमें परेशान नहीं होना चाहिए, हमें वही पसंद करना चाहिए जो हमारे इमाम को पसंद है, जो इमाम चाहते हैं। लिहाजा हमारे छठे इमाम हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमा रहे हैं, मन सामा लिल्लाहि अज़्ज़ व जल यौमन, किसी ने अगर एक दिन भी अगर अल्लाह के खातिर रोजा रखा है, लोगों को दिखाने के लिए नहीं, लोगों को बताने के लिए नहीं, किसी को दिखाने के लिए नहीं, यहाँ तक के घर वालों को भी दिखाने के लिए नहीं, बल्कि हम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए रोजा रखे, मन सामा लिल्लाहि अज़्ज़ व जल यौमन, जिसने अल्लाह ताला के लिए एक दिन रोजा रखा है, सिर्फ एक दिन रोजा रखा है, कब?
فی شدت الحر شدید گرمی میں, شدید گرمی کے زمانے میں جس نے ایک دن بھی روزہ رکھا ہے, فَأَصَابَهُ زَمْعٌ, اب اس کو کیا ہوا, پیاس اس کے اوپر چھا گئی, اس گرمی کی وجہ سے تشنگی اس کے اوپر آ گئی ہے, پورے وجود کو اس نے پیاس میں ڈبا دیا ہے. اس روزے نے گرمی کی شدت میں پیاس سے انسان پریشان ہو رہا ہے. وَكَّلَ اللَّهُ بِهِ أَلْفَ مَلَكٍ يَمْسَحُونَ وَجْهَهُ, اللہ تعالی حوالے کر دیتا ہے ایسے انسان کو جو شدید گرمی میں روزہ رکھتا ہے, کس کے حوالے کر دیتا, الفا ملکن, 1000 فرشتوں کو اس کے اوپر مامور کر دیتا ہے, لگا دیتا ہے اس کے لیے, یمسحون وجہہ, یہ 1000 فرشتے اس کے چہرے کو اوپر مسح کرتے ہیں, چہرے کے اوپر ہاتھ پھیرتے ہیں, ویبشرونہ, اور اس کو خوشخبری سناتے ہیں. اس چیز کی خوشخبری سناتے ہیں, حتی اذا افطر, جس وقت وہ افطار کرتا ہے تو قال اللہ عز و جل, یہ فرشتے بتاتے ہیں کہ اے بندے خدا, تو نے اس گرمی کی شدت میں روزہ رکھ کے اپنے جسم کو پیاس میں ڈبا دیا, تو تیرے لیے اللہ تعالی کیا فرماتا ہے, فرشتے اس کو خوشخبری سناتے ہیں, کیا, ما اطیب ریحک و روحک, اللہ اکبر, خداوند عالم ارشاد فرماتا ہے کتنی پاکیزہ ہے اس کی روح, کتنی پاکیزہ ہے اس کی خوشبو, کتنا پاک و پاکیزہ ہے یہ انسان, خداوند عالم ارشاد فرما رہا ہے, جب 1000 فرشتے ایک ساتھ اس کے صورت کے اوپر لمس کرتے ہیں, مسا کرتے ہیں, اور اس کو خوشخبری دیتے ہیں کہ افطار کے وقت کتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے, کتنی پاکیزہ اس کی روح ہے, اور پھر کیا کہتا ہے, اے فرشتوں گواہ ہے نا, خداوند عالم ان فرشتوں کو گواہ بناتا ہے, اشہدو ملائکتی, اے میرے فرشتوں اشہدو, گواہ رہو تم, فرشتوں کو گواہ بناتا ہے, انی قد غفرت لہو, یقیناً میں نے اس کو بخش دیا, میں نے معاف کر دیا اس کو. یہ کون ہے, وہ انسان جو گرمیوں کا روزہ پسند کرتا ہے. اب آپ بتائیے, لوگوں کے سامنے ہم اپنی زبان سے یہ اظہار کر کے آج روزہ بہت کھل گیا, اللہ اکبر, ثواب میں کیوں کمی کرتے ہیں, ایسی باتیں ہمیں نئی زبان پہ لانا چاہیے. جتنی شدید گرمی میں انسان روزہ رکھے اتنا زیادہ خداوند عالم کا شکر ادا کرے, اس بنیاد پر کہ خداوند عالم کی مغفرت اسے اور زیادہ مل رہی ہے. 1000 فرشتے اس کے لیے لگا دیے گئے ہیں اور خدا کہہ رہا ہے کہ اے میرے فرشتوں گواہ رہنا, میں نے اس کو بخش دیا, قد غفرت اللہ, میں نے یقیناً اس کو معاف کر دیا ہے. کیوں نہ ہو, اس لیے کہ روزے دار کی سانس تسبیح ہے. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, نوم الصائم عبادت, روزے دار کا سونا عبادت ہے, ونفس و تسبیح, اور اس کا سانس لینا سبحان اللہ کہنا ہے. یہ وہ مہینہ ہے, یہ وہ دن ہے کہ جہاں پر خداوند عالم نے اتنا زیادہ عظمت و منزلت انسان کو عطا کیا ہے. اور کر رہا ہے انسان, سو رہا ہے تو عبادت کر رہا ہے, یا کسی اور مہینے میں ایسی عبادت انسان کو میسر ہے, سو رہا ہے تو عبادت کر رہا ہے, سانس لے رہا ہے تو تسبیح کر رہا ہے. ایسے تو ہمیں بیٹھ کر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, اور اس میں بھی وہ نہیں معلوم کہ ہماری خلوص کی نیت شامل ہو پائے گی کہ نہیں, توجہ شامل ہو پائے گی کہ نہیں, ہمیں نہیں معلوم, ہمیں کیا پتا, لیکن جو چیز ہمیں معلوم ہے وہ یقینی ہے کہ ہم جب سو رہے ہیں یا ہم جاگ بھی رہے ہیں, سانس لینے میں ہماری نیت کا کچھ نہیں ہے, روزہ ہے, سانس لے رہے ہیں, تو روزے میں سانس لینے پہ ہم اللہ کی تسبیح کر رہے ہیں, یقینی طور پر سبحان اللہ ہماری سانسوں سے نکل رہا ہے. کتنی بڑی عظیم عبادت ہے, قدر کرے اس ماہ مبارک رمضان کی. اسی لیے تو خداوند عالم نے روزے دار کو دوہری خوشی عطا کیا ہے. ارے بابا, ہر عبادت کی خوشی جب انسان کی موت آئے گی, جب انسان اس دنیا سے, موت یعنی مٹے گا نہیں, نابود نہیں ہوگا, معدوم نہیں ہوگا,
बल्कि मौत का मतलब क्या है? जब इस दुनिया से दूसरी दुनिया में जाएगा, इस दुनियाए फानी और मिटने वाली दुनिया से दुनियाए बाकी हमेशा रहने वाली दुनिया की तरफ जब इंसान जाएगा, तो ये इंसान की खुदा से मुलाकात होगी। ये मुलाकात है खुदा से मुलाकात, यानी मौत के वक्त जब इस दुनिया से इंसान जा रहा है, तो नमाजों की खुशी अगर खुलूस से नियत के साथ अंजाम दिया तो मिलेगी, रोजों ज़कात की मिलेगी, रोजों सारी खुशी मिलेगी। लेकिन नबी करीम अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं रसूल खुदा के लिस्साइम फरहतान, रोजेदारों के लिए दोहरी खुशी है। ये दोहरी खुशी कब हासिल होती है? फरहतुन इंद अफ्तार, जब इंसान सुबह से मगरिब तक रोजा रहता है, और रोजा रखने के बाद फिर जब इंसान अफ्तार करता है, तो अफ्तार के वक्त जो इंसान को खुशी महसूस होती है, जो खुशी मिलती है, एक खुशी उसको खुदा बंदे आलम अता करता है। कैसी खुशी होती है? इसीलिए तो कहा गया है कि जो दुआ चाहो कर लो, अफ्तार के वक्त दुआ मकबूल होती है, खुदा खुश हो रहा है। जिससे खुदा खुश होता है तो जो वो मांगेगा खुदा दे देगा, अता कर देगा। वह फरहत लिखा रब, जब अपने परवरदगार से मुलाकात करेगा जब मौत आएगी, तो उस वक्त ये दोहरी खुशी रोजेदार के लिए है। हमारी जिंदगी के लिए, आजकल की जिंदगी के लिए कौन सी खुशी? भाई हम इस दुनिया में चाह रहे हैं खुशी, तो मिल रही है ना, जब तुम रोजा खोल रहे हो तो तुम्हें खुशी मिल रही है, परवरदगार खुश हो रहा है, और परवरदगार खुश होकर तुम्हें खुशी दे रहा है, तो जो दुआ चाहो मांग लो अपनी जिंदगी के लिए, तो रोजा रख के दुआ मांगो, यकीनन कबूल होती है। लिहाजा इंसान गौर करे, वो चीजें जो खुदावंद आलम से इंसान को करीब करती हैं, वो चीजें जो इंसान को खुदावंद आलम से नजदीक बनाकर खुदावंद आलम की मर्जी का मालिक बना देती हैं, कि इंसान मर्जी परवरदिगार को खरीद ले, मर्जी परवरदिगार को अपने हाथों में ले ले, वो चीजें जिसकी बुनियाद पर वमई यशरी नफ्सो इब्तिगा मरज़ातिल्लाह का खिताब या मिस्ताक मौला अली करार पाए, वो क्या है जिससे खुदा खुश होता है? तीन चीजें ऐसी हैं कि जिससे सलासतुन मिन रहिल्लाह, तीन चीजें हैं जो अल्लाह की मर्जी है, अल्लाह से खुश होता है। तीन चीजें हैं जिससे खुदावंद आलम खुश होता है। ये तीन चीजें कौन सी हैं? अत्तहज्जुद मिन अल्लैल बिस्सलात, नमाज तहज्जुद, तहज्जुद में रात के वक्त उठना, उस वक्त इबादत करना, ये अजीम नेमत है। आयतुल्लाह काजी तबातबाई अल्लामा तबातबाई के उस्ताद फरमाते हैं कि अपने शागिर्दों से बारा कहा करते थे, उनके शागिर्दों ने कि जो अल्लामा तबातबाई के भी उनके शागिर्द हैं, दूसरे मुफस्सिरीन और दूसरे उलमा उनके शागिर्द हैं, उनके शागिर्दों के शागिर्द हमारे उस्ताद रहे, तो हमारे उस्ताद बयान करते कि अल्लामा तबातबाई फरमाते थे, अल्लामा तबातबाई आयतुल्लाह काजी तबातबाई जवानों से कहते थे कि दुनिया चाहते हो तो नमाज शब पढ़ो, आखिरत चाहते हो तो नमाज शब पढ़ो, दुनिया और आखिरत दोनों चाहते हो तो नमाज शब पढ़ो, अल्लाह की कुर्बत चाहते हो तो नमाज शब पढ़ो, दुनिया की नेमतें चाहते हो तो नमाज शब पढ़ो। नमाज शब की ऐसी ताकीद है, छठे इमाम की हदीस के मुताबिक अगर इंसान नमाज शब पढ़ता है और फिर ये कहे कि अल्लाह ताला हमें रिस्क नहीं देता, या हमारी रोजी बंधी हुई है, या हमें रिस्क नहीं मिल रहा है हमारी, तो ऐसा इंसान झूठा है। इमाम कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ। नमाज शब पढ़ने वाला अगर खुलू से नियत के साथ खुदा की बारगाह में अपने आप को हाजिर कर रहा है और हाजिरी दे रहा है, और वो ये कहे कि हमें रोजी नहीं मिल रही है, हमारा रिस्क तंग हो गया है, तो वो झूठा है। लिहाजा अल्लाह खुश होता है किससे खुश होता है? सबसे पहली चीज अत्तहज्जुद मिन अल्लैल बिस्सलात। इस रिवायत के मुताबिक इमाम फरमा नबी पांचवें इमाम हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने इस रिवायत को फरमाया कि सलासतु मिन रहिल्लाह, तीन चीजें वो जिससे खुदावंद आलम खुश होता है। पहली चीज नमाज शब, नमाज शब से इंसान खुश होता है, और दूसरी चीज वलिकाउल इख्वान, भाइयों से मुलाकात करना है, अपने भाइयों से, अपने रिश्तेदारों से रिश्ते को जोड़ना है, ये वो चीज है जिससे खुदावंद आलम खुश होता है। आज के हालात में मसलन हम घरों में बैठे हुए हम क्या करें?
छठे इमाम के ज़माने में किसी ने सवाल किया, यबन रसूल अल्लाह आपने इतनी ताकीद फरमाई है कि अपने रिश्तेदारों से मिलें जाएं, मुलाकात करें, तो कैसे मुलाकात करें, हम इस शहर में वो उस शहर में कैसे जाएं? तो इमाम ने उन हालात में जो उस ज़माने की जो चीज़ें थीं उसके मुताबिक कहा कि ख़त को लिख के ख़तनामा रसानी करो, ख़त भेजो और उसके ज़रिए से अहवाल करो। हदिये भेज कर आज हम अपने ज़माने में बैठे हुए हैं और ऐसे हालात में कि जब घरों में बंद हैं, हम लॉकडाउन में बैठे हुए हैं, तो फिर क्या करें हम? बेहतरीन रास्ता यह है कि उस ज़माने में ख़त भेज के इमाम ने कहा, आज के ज़माने में हम खुद उस ज़माने की चीज़ को देख लें। आज के ज़माने में मोबाइल है हमारे पास, है कनेक्शन का ज़रिया मोबाइल है, दुनिया भर की खबरों को हासिल करना, दुनिया भर की रिपोर्टों को हासिल करना बेहतर यह है कि हम अपने रिश्तेदारों को से बातें करें, रिश्तों को जोड़ें, गीबत और चुगली नहीं बल्कि उनके अहवाल पूछें, हालात पूछें, अच्छी अच्छी बातें करें। किसके ज़रिए? मोबाइल के ज़रिए, बेहतरीन ज़रिया है। हालात पूछेंगे, मालूम होगा कौन किस परेशानी में है। हो सकता है कि हम परेशानी में हो, हमने फ़ोन किया हो, हमारा भाई, हमारा दोस्त, जो हमारा रिश्तेदार है वो हमारी परेशानियों पर रहम खाए, हमारी मदद करे, या वो परेशान है तो हम उसकी परेशानी पर रहम खा के उसकी मदद करें। अल्लाह की खातिर इस काम को करें, क्योंकि खुदावंद आलम को खुशी होती है जब इंसान अपने भाइयों से मिलता है, रिश्तेदारों से मिलता है। आज तो ज़माना ऐसा है कि इंसान मोबाइल के ज़रिए ही बैठ के अपने बैंक अकाउंट से पैसा किसी को ट्रांसफ़र कर सकता है बड़ी आसानी के साथ, एक दूसरे का ख्याल करें। ये वो चीज़ है जिससे खुदावंद आलम खुश होता है। और पांचवें इमाम की इस हदीस के मुताबिक तीसरी चीज़ बस सौम रोज़ा, जब इंसान रोज़ा रखता है तो खुदावंद आलम बहुत खुश होता है अपने जीवन में। अजीब मंजिल है, रोज़ा हम रख रहे हैं, सेहत हमको मिल रही है, सलामती हमको मिल रही है, सवाब हमको मिल रहा है, आकिबत हम बना रहे हैं, जन्नत हमको मिल रही है, सारी जजा हमारे लिए है, खुशी परवरदिगार को हो रही है हमारे रोज़ा रखने से। कितना अच्छा है हमारा अल्लाह, कितना अच्छा है हमारा परवरदिगार। गौर करें, इस रिवायत के मुताबिक नमाज शब, रिश्तों को जोड़ना और रोज़ा रखना, ये वो तीन काम हैं। ये तीनों काम घर में बैठे हुए इस लॉकडाउन में बंद घरों में भी आसानी से अंजाम दीजिए। वो महीना आए कि जिसमें सिर्फ और सिर्फ हम सवाबों को जमा करें। लिहाजा इंसान गौर करे, किस तरीके से हम खुदावंद आलम के करीब हो सकते हैं, किस तरीके से हम खुदावंद आलम की बारगाह में जा सकते हैं। रोज़ा इस्लाम की बुनियाद है। पांचवें इमाम हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, बोने अलैहिस्सलाम अला खमसते अशिया, इन पांच चीज़ों पर इस्लाम की बुनियाद रखी गई है। पांच चीज़ें हैं जिस पर इस्लाम की बुनियाद रखी गई है। अलस्सलात, सबसे पहली चीज नमाज है। ला दीन लिमन ला सलात ला, जिसके पास नमाज नहीं है उसके पास दीन नहीं है, बेदीन है वो इंसान जो नमाज नहीं पढ़ता। वज़्ज़कात, दूसरी चीज ज़कात है, इंसान ज़कात सलात और ज़कात कुरान मजीद में हमेशा साथ साथ रहे। तीसरी चीज हज है, अगर इंसान हज का इनकार करे या वाकई इस्तेआत रखते हुए भी हज अंजाम न दे। चौथी चीज असौम रोजा है, इस्लाम की बुनियाद है, बेस है, बुनियाद है इस्लाम के। अगर पांच सुतून हैं तो उस पांच सुतून में से एक पिलर रोजा है जिसकी बुनियाद पर इस्लाम कायम है। वल विलाया, और विलायत अली इब्न अबी तालिब और उनके फर्जंदों की विलायत है। इन पांच चीजों पर नमाज जकात, नमाज जकात और उसके बाद हज और फिर रोजा और विलायत, ये पांच चीजें ऐसी हैं जिस पर इस्लाम की बुनियाद है, इस्लाम इसके ऊपर खड़ा हुआ है। लिहाजा इंसान को इन रोज़ों के ऊपर भरोसा करना चाहिए। अगर इंसान रोज़ा छोड़ रहा है तो इंसान को कुछ नहीं मिलने वाला है। और साथ साथ विलायत और मोहब्बत अमीरुल मोमिनीन और उनके मासूम बेटों की विलायत पर अकीदा रखना, अगर ये अकीदा नहीं है तो इस्लाम खोखला है,
इस्लाम देखने में, फिर जाहिर में, अंदर से इस्लाम में कुछ नहीं पाया जाता। लिहाजा बहुत ज्यादा गौर फरमाए, ये सारी चीजें मिली हुई हैं, कोई एक चीज बगैर दूसरे के कबूल नहीं होगी, साथ में इन पांचों चीजों का होना है ताकि इंसान अपने आप को सच्चा और हकीकी मुसलमान बनाकर खुदा की बारगाह में पेश कर सके, खुदा की बारगाह में दुआ करें। खुदाया इस माह मुबारक रमजान में जहां तूने बरकतों के दरवाजे खोल दिए हैं और माह मुबारक रमजान में चारों तरफ से रहमत ही रहमत जारी है, खुदाया इन रहमतों और बरकतों से हमें पलक झपकने के मानिंद भी महरूम न करना। खुदाया हमारे तमाम आमाल से, तमाम इबादतों से खुदाया खुलूस अता करते हुए तमाम आमाल में जमाने के इमाम को, अपने हुज्जत को हम सब से राजी फरमा। खुदाया उनके वजूद की बरकत से, उनके बरकतों से खुदाया हमारे जमाने से, हमारे पूरे इस कायनात से इस मनहूस कोरोना जैसी वबा को दूर फरमा। खुदाया तुझे मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता, अपने नेक बंदों को तूल उम्र अता फरमा, अपने गुनाहगार बंदों की मगफिरत फरमा, अपने तमाम उन बंदों को जिनको तू, जिन पर तू गजबनाक हो गया खुदाया, अपने गजब को अपनी रहमत से तब्दील फरमा। खुदाया हम सब का अंजाम और खातिमा आकिबत बखैर और मोहब्बत अहले बैत पर फरमा। अपने जमाने के इमाम के ज़हूर की और उनकी सलामती के दुआ के साथ अपने इस प्रोग्राम को खत्म करते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्म कुल्ले वलीयकल हुज्जत इब्निल हसन सलावातुक अलैहि व अला आबाए في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه عندك طوعا وتمتعه فيها طويلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته